परम सम्मान जो गुरु सुवारी साध संगत सारे सत्संगी गुरुदेव जी बख्शी हुई दात फतेह प्रवान करनी वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह आप विचार करने तो पहले एक मिनट थोड़ी जी मैं बेनती करने चाहना है

ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤਾਜ ਸਿਰ ਤਾਜ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਮਿਸ਼ਨ ਦੇ ਬਾਬਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ ਧਰਮ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਹੀਦ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਮਹਾਰਾਜ ਰਾਜਨਾਰਜ ਕੀਤੇ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਮਹਾਪੁਰਸ਼ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਅਵਤਾਰ ਨੂੰ ਪਰਖਣ ਲਈ ਕਿਹ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਹੈ दुनिया प्रति जगत प्रति ओ पैगाम की है दुनिया है दुनिया की है तीन गलत समझिया मैं रात अर्ज की जो कुछ कहा है और श्री गुरु ग्रंथ साहब महाराज जी के अंदर उलिकिया है अंकित है कोई चीज लुका के नहीं रखी है

पूर्ण पूर्णमासी नहीं मस्या नहीं गुरप्रभ नहीं, हजूर कहें सदा सिमर ना रहे टाइम टू टाइम सिमर सिमर नाम वारं वार नानक जी का यही आधार नाम तुल तो कुछ अवर ना हो नाम संग जिनका मन मान्या नानक तिन ही नरेंद्र जाने तो हजूर कहें सिमरो सिमर सिमर सुख पाव तमाम दुनिया अज चार अरब की आबादी है इस दुनिया की चार अरब सत आदमी ढूंढने बड़े मुश्किल हो जाएंगे जाए जेख ना मंगते हो सारे मंगते हैं हजूर जतन बहुत सुख के की है दुख को तो की न को जितना इंसान ने परिश्रम किया जितना तरद किया जितना उदम किया कोशिश की जितनी कालना काली और सारी सुख के वास्ते काली है बचपन को लेकर आखिरले दम तक इंसान की जारी दौड़ है वो तो सारी सुख रे प्रति है कि मैनु सुख मिल जाए सुख एक बहुत अमोलिक चीज है बाबा जी कब सबको मांगा है सुख को दुख ना मांगा है कोई अस कई अर्दाशा नहीं किया जाए अखंड पाठ इसलिए नहीं दिखाया कि जाए कला प्रसाद इसलिए नहीं कराने के गुरद्वारे इसलिए नहीं आजगी इसलिए नहीं होंगे दुख मिल जाए इंसान यह बात वखरी है कि इंसान पता नहीं सुख कितने क्योंकि अस दुनिया के अंदर प्रत्येक प्राणी मात्र दुखी है ਸੁਰ ਦਾ ਇੱਕ ਅਟਲ ਬਚਨ ਹੈ ਬਾਲੀ ਰੋਵੇ ਨਾ ਪਤਾਰ ਨਾਨਕ ਦੁਖੀਆ ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਇਹ ਗੱਲ ਬਖਰੀ ਹੈ ਕਿ ਕਈਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਉਪਨ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਕਈਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕਈਆਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਲੁਕੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ ਜਿਸ ਨਾਲ ਸੇ ਦੇਖ ਲਿਆ ਬਈ ਚੁੱਲੇ ਕੋਲੇ ਦੀ ਅੱਗ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਲੱਕੜਾਂ ਦੀ ਅੱਗ ਜੋ ਹੈ ਗੋਹਿਆਂ ਦੀ ਅੱਗ ਜੋ ਹੈ ਉਹਦਾ ਤਾਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿ ਧੂਆ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ अंगीठी का भी पता लग जाता है वो तो खुराक है पर विज्ञानिक ढंग अट काली गई है गैस नहीं, नहीं पता है। भी एद चलता है शेख तो भी ज्यादा है घट नहीं पर घर के मेहमान आया होया है कमरे च बैठा है रसोई च कुछ बन रहा है उन्होंने कोई पता नहीं कि चीज़ बन रही है कोई खुराक नहीं है कोई धुआं नहीं है इस तरह ही इंसान को किसी ऐसा भुलेखा नहीं लग जाए भी इस इंसान के बड़े चटे कपड़े हैं इस इंसान दड़िया फैक्ट्रिया हैं य बड़ी सुंदर कार है इस इंसान की बड़ी शोभा है यह प्रधानमंत्री है चाहे राष्ट्रपति है या कुछ होर है ऐसा इंसान को भुलेखा लग सकता है कि बड़ा सुखी होगा पर सतपुरशा ने जो किया है कि इंसान ने यह देख लिया है कि मेरा पहले ख्याल से भी दौलत जरला मिल जाए

एक गरीब इंसान एक मसकीन बंदा जी दुखी है क्योंकि पैसा नहीं है दुखी है पर जो मुकाबले करोना पति भी दुखी है तो आदमी दंग रह जाता है जो असि यह एक बीमार जरा है चला रहा है गुलाभ कर रहा है और दुखी है पर जो असी भी तंदुरुस्त भी दुखी है तो हैरानी की कोई हद नहीं रही है जो अभी देखते तो हैं भी एक निर्गुण इंसान हैनर नहीं, कोई नहीं और दुखी है और जब यह देखते हैं कि इंसान जो है अपने आपीम याफ्ता कहला है जो अख्या कि आदमी निर्मल है निमाणा तता है ये कोई शक्ति नहीं दुखी है पर जल्द असं यह देखते हैं भी सारी शक्ति होंदिया होगी इंसान दुखी है इसलिए आदमी ने सोचना पेगा कि सुख कितने सुख दी तो बाबा जी हैं कहने जो सुख को चाहे सदा सर राम की ले गुरु अर्जन देव महाराज जी कहने पाई रे सुख साध संग पाया लिखे लेख तेन पुरख बुधाता है दुख सहसा मिट गया पाई रे सुख ना ही हर भगत बिना जीत जन्म एह रतन अमोलक साध संगत जप एक खिना कबीर सुख ना एह जग करे जो बहुत मीत जो रखे एक सौ ते सुख पावे नीत जिस इंसान की जिंदगी का प्रिंसिपल एक हो गया ते एक हो गया निशाना एक हो गया मुख मंत्र एक हो गया वो इंसान सुखी है जिस इंसान की जिंदगी के अंदर दामा डोलता है इंतजार है कोई विश्वास नहीं कोई अकीदा नहीं है कोई पुख्ता विचार नहीं है वो इंसान हर वक्त दुखी है असं इतने है क्यों है? जरा कह देना इसलिए आने की संबंध है वो गुरु के नुड़ जाए हो गल कोई नहीं संबंध का अर्थ ही है सम विचार सम ख्याल सम ख्याल सम विचार हो संबंध उसे जुड़ता है जिसे ख्याल विरोधी संबंध नहीं जुड़ सकता है क्योंकि रोशनी के अंदर रोशनी मिल सकती है अंधकार नहीं मिल सकता है दुध के अंदर दुध मिल जाएगा शराब नहीं मिल सकती है सुगंधी के अंदर सुगंधी मिलेगी बदबू नहीं मिल सकती है अगर अभी ऐसी कोशिश करिए कि सुगंधी बदबू मिला दीए तो सुगंधी सुगंधी नहीं रहेगी तो बदबू बदबू भी नहीं रहेगी जैसे दूध अभी शराब मिला है, दूध दूध नहीं रहेगा शराब शराब नहीं रहेगी जे असी रोशनी चंद अंधकार मिला है, तो ना अं इसी तरह पढ़ सकेंगे तो ना अं इसी तरह सौ सका तो इसलिए जिते खालस चीज होबंध उतार है तो असं संबंध जोड़ना चाहते हैं गुरु के नाम

दुनिया का है औरंगजेब बाप का खून एक खून एक बेटी का खून एक लेकिन अपनी बेटी सलिमगढ़ के दे किले तरसा तरसा तर के मार्ता अपने भरावानी खून की होली खेलिया है अपने बाप न सात साल कह रख्या सामने मां नख्या उन्होंने मिलाप नहीं खोल यह दसो खून का रस्ता रिश्ता की है गुरु अर्जुन देव महाराज जी ने बचपन तो लेके आखिर ले दम तक फिर चंद ने विरोध तक करदा रहे ऐसे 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 हमले किए थे कि इंसान का दिल कम कमजांदा है गुरु अर्जुन देव महाराज जी ने एक एक मुरे चشم और लप्ते जिगर एक एक बेटा गुरु हरगोबिंद साहिब महाराज जी इसने कितने हमले किए थे इस बंदे ने

दोस्ती है संबंध है, है ही नाता है, ही प्यार है दूसरी जगह कल्पना है, है मरदाने का गुरु नानक का खून एक बिल्कुल क्यों जी कृष्णदार शाह से गुरु गोबिंद सिंह महाराज का खून एक सी बुद्धू शादा से गुरु गोबिंद सिंह महाराज का खून एक सी। रिहीम बख्श ते करीम बख्श दा खून एक सी नहीं दिल एक सी विचार एक सन सिद्धांत एक सी आत्मा दा तह एक सी इसलिए मित्र पैत नहीं पकी रही कि दुनिया भी कोई मुसीबत तोड़ नहीं सकी है याद ना बोलो सतना एक घटना तो पेश करने चाहना हाँ मरदाने ने कहा महाराज प्यास लगी है सतगुरु जी ने कहा जितने चिर शरीर है प्यास लगेगी जितना चर शरीर है भुख लगेगी जितना शरीर जितना चर शरीर है नजर आएगी ये शरीर एक मशीनरी है इन तेल मिलना चाहिए है अगर तेल नहीं मिलेगा तो मशीनरी फेल हो जाएगी क्या मरदानिया कोई जीवो गरीब गल नहीं है ठीक है सतगुरु बाबा जी का एक बड़ा लागला बंदा रागी प्रचारक ने कुछ तथा बाशक ने ढाटिया ने मरदाने ने इसी चौ तरजा बना दिता है जो कर गया दस गया थी भुख लगी सी महाराज मोड़ दे लड़ के खुआ हो गया हाँ टपे जुड़ के जिंदगी मरदानियालीर किया है मैं अर्ज कर रहा हे दुनिया के अंदर एको एक बंदा है जिसकी आत्मा बड़ी आ, नाले ढंगी बनी हुई सी महाराज ने कहा मरदानिया असी तो बाहर बहर है लेकिन बाहर किसी ने बुलाया नहीं है मुश्किल है ते बिना बुलाए कि जाइए तो कोई आदर करता है कोई मंजा दिता कोई रोटी दिता इंसान बुला के नहीं किसी दिखा है तो बिना बुलाए तो देने ही है इस वास्ते मरदाना साफ सफर है असी कोई घोड़ा नहीं लेना कोई ऊठ नहीं लेना कोई गड नहीं कोई बिस्तरा नहीं चुकना कोई भांडा नहीं चुकना मरदाना देख असी के दे उपरली चलना है सरपां द्रियां भी लतने पंगलों में भी शेर भी हैं बैगर भी हैं सुर भी असी भी कटनिया हैं असी चोरों के डाकू के भी मिलना है असी मुला मौलवियों के पंडित मिलना है असं हिंदुस्तान के जे पगौड़े जेडे बैठे मियापुर चोटी से उन्होंने भी मिलना है इस वास्ते मरदान सफर थोड़ा जहा कठिन है सौसला मरदानों ने कहा महाराज मैं सब कुछ भुल सकता हाँ तो नहीं भुल सकता अगर कितने मैंने छोड़ जाओ महाराज मैं मच्छी की तरह तड़प के मर जाव मैं अपना मंजा छोड़ सकता बिस्तरा छोड़ सदा मैं अपनी रसोई का खाना छोड़ सकता बाबा मैं माँ बाप में छोड़ सकता अपनी कौम छोड़ सकता अपने सुखराम छोड़ सदा पर बाबा मैं तेन नहीं छोड़ सकता तो मैं अर्ज कर रहा हाँ सतगुरु देव महाराज जी की छाती बड़ी खुली थी ऊके अपनी छाती के लाया बाबा न जो म, जो मुसलमान कौम के बरादरी बड़ी तरसारी गई जी घर बनी हुई थी डूम हैं यह मरासी हैं तो बाबा नानक ने अपनी बकरा तो भाई है कितनी खुले आत्मा है ये क्या फिर जिक्र करा तो मैं अलग कर रहा मरदाने ने क्या प्यास लगी है महाराज ने कहे पत्ती पत्ती है पानी तो देख ही नजर नहीं आता पर तेन एक छेद है उस पहाड़ चोटी एक तो द्रविश रहा है खेचल न समझे तो पहाड़ी पर चल जा पानी पीया मजा ना चलिया गया जाके देखा कि दरविश बैठा है जालुआ हथ रखे हुए कसली रहा है, है चौतर फिर दुनिया बैठी है लेकिन साईं जी सलाम जिसमें पाली त्यूड़ी रंग रूप बदल गया रंग रूप इसल बदलिया मथे त्यूड़ी इसलिए पाई घाबरिया इसलिए कि जितने उसे गए सन उन्होंने कदम बोसी की उन्होंने बड़ी तारीफ की पर मरदाने ने कदम बोसी नहीं की मथा नहीं के सलाम जिस वे साई सलाम उन्हें अपनी इंसल्ट समझी तू हिण समझी मैं सलाम मारी है मारियां गुरु हस पिया किसी नेराई जा गुरु हस पिया किस ने बेतला कहा गुरु हस पाया और किसने कहा गुरु हस पिया गुरु गुस्सा ही नहीं तो मरदाना हस पिया क्या साई जी की पूछ है क्या मैं पूछदा भी तुम कौन हो मरदाना क्या बड़ी मुश्किल बात है फिर विचार करा किन है मरदाना क्या गल दसनी बड़ी मुश्किल है कि इंसान आया कि है वो क्या तू मजाक मेरे ना कर मैं जी गल तू मू दस मरदाना कहना हां जी तुम उपरों उ मैं दसदा तू मैं पूछ दो तू कौन है मैनु जैसे लोग से मराशी कहते हैं आया कि मैं? मैं आया। आया है मैं है के गुरु नानक हाँ पानी पीया क्या है हिंदू है लेकिन तू कूम हाँ मराशी हाँ तराशी तो मुसलमाना एक बरादरी है इसलिए मैं समझता हाँ कि तू गुरु नानक रल के अपना जन्म नहीं साफ कर रहा का मिल के मरदाना

कहना गलियां तू अंलिया ज करना है तू चाहिए मुसलमान हाँ मरदानी ने कहा गलो तीन कार नहीं हो सकती कह नहीं हो सकते वापस हो जा नहीं मिलेगी मरदाना कहना कोई गल नहीं मिलेगी तो मैं चलिया जाना मरदाना चलिया गया गुरुदेव ने पूछा पानी मिले क्या सतगुरु नहीं मिलया मैं दुनिया चोर भी देखे डाकू भी देखे और कातल भी देखे बाबा थोड़ी तो कृपा न दुनिया से बड़ा फिर तुरह हाँ पर इतना कठोर चित इतना बेरहमी इंसान मैं नहीं कोई देखा चोरों दे के अंदर दाकुआ के होता है कोई ये कहे भी तो मैं मुसाफरा मैं प्यास लगी है किसी के पास पानी है तो पानी की चूड़ी जरूर दे देगा दे दे बाबा इतना कठोर चित इंसान कि मैंने मंगी हुई चुड़ी पानी की चूड़ी नहीं दिखती है इंसान जमीन जा रहा है पर जरा इंसान पहाड़ी चोटी ते चढ़ जाए पहाड़ी चोटी से चले हुए इंसान अगर धक्का जाए तो इंसान लिख के चकना शुरू हो जाएगा यह बंदा पहाड़ी चोटी चोटी तो लिखा हो हजूर कहने फिर जा मरदाना फिर गया साई सलाम उसने कहा देख तू दस दफा सलाम कह भी दफा कह जी मैं गल कहना अगर प्रमाण है तो पानी मिल जाएगा वरना पानी बूंद नहीं मिलेगी मुरदाना ने कहा नहीं गल नहीं हो सकती मुदाना फिर वापस लौट आया खजूर ने पूछा कहो कह दिया बा नहीं पानी मिले बाबा जी क्या एक दो तीन गल तीन ते खत्म हो जाती है फिर जाती श्री बाबा मुरदाना गया जाके फिर सलाम कर दी ਉਨੇ ਕਿਹਾ ਭਾਈ ਪਾਣੀ ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇਗਾ ਪਰ ਮੈਂ ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਆ ਮਰਦਾਨਾ ਫੇਰ ਹੱਸ ਗਿਆ ਮਰਦਾਨਾ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਈਂ ਜੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਭਈ ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਦੇਵੋ ਵੀ ਨਾ ਪਾਣੀ ਮੈਂ ਥੇਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੀਣਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਣੀ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ ਉਹਨੂੰ ਮੈਂ ਜ਼ਹਿਰ ਸਮਝਾਂਗਾ ਪਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਰਨੇ ਚਾਹਨਾ ਹੈ गल तु कई दफा सुनी होगी मैं इसलिए अर्ज कर रहा हाँ कि इस कहानी के तत् समझो इस सिद्धांत में समझो ये नुक्ते समझो ये निचोड़ समझो कहानियां तो असं करते रहते हैं पर कहानिया जो लताफत है समझने की जरूरत उन्होंने होंगी है तो मदानी ने कहा मैं एक गल पुछनी चाहता उसने कहा कि पुछना चाहता कहीं ये दसो कि इंसान के अंदर रूहां कितन इस दिल कितने हैं इस और मन कितने बस एक गल पुशनी चाहिए उसने कहा गल सुनो बाबा गुरु नानक का संग करके तेन हालांकि पता नहीं लग्या है कि दिल कितने होंगे वो कहें बाबा गुरु नानक ने कोई गल मेरे को लो के नहीं रखी सब कुछ दस्या दिल आत्मा रूह सब कुछ दस्या पर मैं थोड़ी जबानी पुछना चाहना कह मेरी जबानी को पुछना चाहना नफ्सा एक ही है मनता एक कोई है पो दस है। मन तो है दिल भी एक है भी कह है ठीक है, कहने हाँ। कहने है? हाँ। कहने फिर ओ ओ ओ मन, ओ दे मन सतगुर के पास सुखमनी साहब का वचन है मन बेचा सतगुर के पास जिड़ी चीज बेच दिखी जाए उस इंसान का इधकार नहीं रहा है बिलकुल नहीं फिर इंसान शराब नहीं पीकर उसके जुआ नहीं खेल सकता इंसान बुदकारी नहीं कर सकता उस नार चोरी नहीं कर सकता डाका नहीं कर सकता उस इंसान फिर दुराचार नहीं कर सकता क्योंकि उन्होंने रिछ दिखती है चीज़ मन बेच सतगुर के पास म ने कहा गल सुनसाई जी और जरा एक मन है ना रू दिल वह तो बाबा नानकूता है है मिट्टी लेकिन मिट्टी के अगे मैं मिट्टी ने सुटनी चाहता एक धोखा है एक तो कहती है।, है, है।, है, है।, तो है, है अगर शादी शुदा है कहेगी मेरे बच्चे की तरह है अगर हाणदा है कहेगी मेरे भरा की तरह है अगर वो वाडा है कहेगी मेरे बाप की तरह है पर यह दस सई जी बाप तो धार्मिक कई हो सकते हैं भरा भी धार्मिक कई हो सकते हैं बच्चे भी धार्मिक कई हो सकते हैं पर यह दस पति भी कले धार्मिक होया है पति एक ही होंगे है गुरु एक ही है जिसन रूह दिखी जा सकती है जिसन मन तो दिल दिता जा सकता है बाकी तो भटकना रहती है तो मैं अंज कह असि गुरु केबंध जोड़ना है

कल हाल करा कि आनंद चीज़ की है सुख चीज़ की है तो मैं अच्छा कह रहा कि गुरु अर्जन देव महाराज जी जे तल्या के उपर भी मुस्कराए जेडे रेत पैंत मुस्कराए जड़े उबल के मुस्कराए उन्होंने जिंदगी से आप विचार करा सामी फिर थोड़ा जहां विचार करा भी उन्होंने देन की है भूल चुकती है